आपकी बिल्ली आपको देखकर क्या सोचती है, चलिए जानते हैं। बिल्ली के दिमाग के ऐसे राज जो हर कैट लवर इंसान को जानने चाहिए। एक रिसर्च के मुताबिक अगर किसी कमरे के 2 दरवाजे हों तो बिल्ली अक्सर ये समझती है कि ये दोनों दरवाजे बिल्कुल अलग अलग जगहों पर ले जाते हैं। अगर पहले दरवाजे से जाने पर खाना न मिले तो वो दूसरे दरवाजे से जरूर अंदर जाकर चेक करेगी, क्योंकि उसे लगता है शायद वहाँ कोई नया कमरा हो जहाँ खाना मिल जाए। बिल्ली हर चीज की जाँच करती है, छोटा सा धागा हो, रोशनी का कोई अक्स रिफ्लेक्शन या फिर कोई चलती हुई चीज। जब घर में कोई नया सामान आता है तो बिल्ली तुरंत उसे सूंघती है और ध्यान से चेक करती है। वो हर छोटी सी आवाज पर ध्यान देती है, चाहे दरवाजे की चरमराहट हो या किचन में बर्तन की टकराहट। अगर घर में कोई अनजान हलचल हो, जैसे दरवाजे की तरफ कदमों की आहट या खिड़की से आती आवाज, तो बिल्ली तुरंत सतर्क हो जाती है। ये इंस्टिंक्ट उसे नेचुरल प्रोटेक्टिव मोड में डाल देता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना न